संपूर्ण खबर को आसिबा न्यूज 7 रे सिरप स्लो पॉइजन स्टिंग पर फिटुछि पश्चिम ओडिशा रे चलिथिबा कफ सिरप कारोबार घुमर सारनेकी धरा पड़िबा परे एबे पुलिस पंछारे ता गुरु लक्ष्मी नारायण अग्रवाल ओरफ गोलू कोलकाता रु बलांगीर भाया कटक दे ए सांघातिक निशा कारोबार नेटवर्क चलाइतिला एबे अधिक खोलताड़ पाई गोलू को रिमांड रे आनिबाकू प्लान करिछि बलांगीर पुलिस। न्यूज 7 रे स्टिंग ऑपरेशन सिरप स्लो पॉइजन परे बलांगीर पुलिस रो ऑपरेशन क्लीन मास्टरमाइंड सानो ओरफ गोविंद नेगी परे पुलिस जाल रे कफ सिरप कारोबार रो गुरु गोलू ओरफ लक्ष्मीनारायण अग्रवाल देखंतु लाल रंगर चेक सार्ट पिंधि सीधा साधा देखा जाउतबा हेउची मारात्मक निशा कफ सिरप कारोबार रो असल गुरु। गत डिसेंबर रे लुहासिंहा गाँव में चढ़ाऊ कर 16,000 बोतल कफ सिरप जबत करथिला पुलिस हेले पुलिस को चकमा दे गोलू फेरार हेबारे सफल होइतिला आ सेबेठू पुलिस रो स्कैनर रे थिला कफ सिरप कारोबार रो कुख्यात बेपारी गोलू को रिमांड रे आनी अधिक खोलताड़ करबा को योजना करिछि बलांगीर पुलिस। आगुर आम 36,000 बोतल आम ताको जबत कर सारी 100 पेटी जो जबत होता लक्ष्मीनारायण अग्रवाल गोलू तार गैंगटा रुटेट करने प्लानिंग थी आमर और धरीचु 5 जन व्यक्ति गिरफ होती पाखर जो कंट्राबांड आर्टिकल सब जबत होती टोटाल 5,980 920 बोतल टोटाल जबत होती। सानो नेकी धरा पड़ा पर कफ सिरप कारोबार गोटे पर गोटे फर्द खोलिबारे लगी एबे सुधा केवल राज्यर विभिन्न स्थान 23 रु अधिक माफिया धरा पड़ी केवल बलांगीर 11 जन को काबू करिछि पुलिस। बहु दिन गोलूर गैंग कफ सिरप कारोबार ऑपरेट करि आसुथिला पेंठस्थली कटक विपुल परिमाणर कफ सिरप आनी बेपार चलाइथिबा जणा पड़िछि। तेबे कटक एचेर छत्तीसगढ़ कोलकाता रांची पर्यंत लंबिथिबा प्राथमिक तदंतर जणा पड़िछि। ए सबरो लिंक खोजिबारे लागि पड़िछि बलांगीर पुलिस। आज सुधा आम 5 लोक अरेस्ट करूछु तांका पोजीशन रु सुधा 37 कार्टन्स ऑफ स्कफ कफ सिरप जितने कोडेन रोचे जो बैन अच्छी तो अप्रोक्सीमेटली 6,000 बोतल सीज कराई 70,000 कैश सीज कराई दुईटा गाड़ी जो ये यूज करते क्राइम करने दुईटा गाड़ी आम सीज कर गोटे महिंद्रा टीवी गाड़ी अच्छी और गोटे अशोक लेलैंड पिकअप व्हीकल अच्छी 7टा मोबाइल फोन सीज कराई। गोलू सहायता रे राज्य बाहर लंबी कफ सिरप चेर को संपूर्ण भाव में उपाड़ा को पुलिस आरंभ करिछि मिशन क्लीन बलांगीर। तेबे एही मिशन आगकू पुलिस रो केते सहायता हेबो ता उपरे रहिछि समस्तक नजर। बलांगीर का पर्सन नूतन चिन्मय मिश्र न्यूज 7।